एवरीवन, वेलकम टू फिजियो स्टडी चैनल। आज का हमारा टॉपिक है लंग साउंड्स, जिसमें नॉर्मल एंड एबनॉर्मल दोनों ही हम देखने वाले हैं। नॉर्मल पता होगा तभी आपको एबनॉर्मल पता चलेगा, तो इसका हम पूरा डिटेल में देखेंगे। तो फर्स्ट इसके डेफिनेशन देख लेते हैं। ब्रीथ साउंड्स आर साउंड्स प्रोड्यूस्ड बाय एयर फ्लो थ्रू द रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट एंड हर्ड ड्यूरिंग ऑस्कल्टेशन using a stethoscope. They help assess the lung health and identify respiratory disease. तो स्टेथोस्कोप का यूज किया जाता है। नॉर्मली ये प्रैक्टिकल में ज्यादा पूछा जाता है, ठीक है, एंड थियोरी में भी आता है। तो प्रैक्टिकली आपको ज्यादा इंपॉर्टेंस देना है इसको कि स्टेथोस्कोप का यूज किया जाता है इसको रेस्पिरेटरी साउंड को सुनने के लिए। तो इसमें नॉर्मल लंग आपका हेल्दी है या कोई रेस्पिरेटरी डिजीज है वो इससे आइडेंटिफाई कर सकते हो। तो फर्स्ट नॉर्मल ब्रीथ साउंड्स, जिसमें वेसिकुलर ब्रीथ साउंड आएगा, ठीक है। इसकी कैरेक्टरिस्टिक क्या है? ये सॉफ्ट होगा एंड लो पिच्ड साउंड होगा, हर्ड ओवर मोस्ट लंग फील्ड्स, लंग्स जहाँ पे होता है वहां पे ये साउंड सुनने को मिलेगा। इंस्पिरेशन इज लॉन्गर एंड लाउडर देन एक्सपिरेशन। आप जो इंस्पिरेशन करते हो वो लॉन्गर एंड लाउडर होगा कंपेयर टू एक्सपिरेशन, एंड नो पॉज बिटवीन इंस्पिरेशन एंड एक्सपिरेशन, ठीक है। हम ऐसा नहीं कि इंस्पिरेशन करके रुक जाते हैं या एक्सपिरेशन करके रुक जाते हैं। जो ब्रीदिंग होता है नॉर्मल इंस्पिरेशन एक्सपिरेशन वो तो नॉर्मली होता ही रहता है, वहां पे कोई पोज नहीं होता है, ठीक है। तो ये था नॉर्मल वेसिकुलर ब्रीथ साउंड, इस तरह से आएगा। अब नॉर्मल लोकेशन कहाँ पे चेक करना है? तो पेरिफेरल लंग फील्ड से वो सब वेसिकुलर ही एरिया कहा जाता है, तो वहाँ पे आप ये नॉर्मल लोकेशन है, वहाँ पे आप चेक कर सकते हो। वेसिकुलर से याद रखना है कि आपको वेरी सॉफ्ट साउंड सुनाई देगा। अब ब्रोंको वेसिकुलर ब्रीथ साउंड कैसा होगा, कैरेक्टरिस्टिक देखते हैं। ब्रोंको वेसिकुलर यानी आपको पता चल रहा है कि इसमें ब्रोंकस जो होता है उसका भी इन्वॉल्वमेंट है। तो मॉडरेट इंटेंसिटी एंड पिच, ठीक है, मॉडरेट इंटेंसिटी होगा एंड पिच होगा। इंस्पिरेशन एंड एक्सपिरेशन आर इक्वल होगा इसमें, ठीक है। इंस्पिरेशन एंड एक्सपिरेशन इसमें इक्वल होगा। उसमें हमने ऊपर देखा, उसमें क्या था, इंस्पिरेशन लॉन्गर था देन एक्सपिरेशन। नो सिग्निफिकेंट पोज, इसमें कोई भी सिग्निफिकेंट पोज नहीं होता है। मैंने ऊपर ही बताया नॉर्मल ब्रीथिंग हो रही है तो रुकेगा नहीं। नॉर्मल लोकेशन आपको फर्स्ट एंड सेकंड इंटरकोस्टल स्पेस होता है, वहां पे आपको ये ब्रोंकोवेसिकुलर ब्रीथ साउंड देखने को मिलेगा, वहां पे आपको ये चेक करना होता है एंटीरियरली, ठीक है, बिटवीन स्केपुला पोस्टीरियरली। एंटीरियरली आपको फर्स्ट एंड सेकंड जो इंटरकोस्टल स्पेस है वहां पे आपको दोनों रिब के बीच का जो एरिया होता है इसे इंटरकोस्टल स्पेस कहते हैं, तो वहां पे आपको चेक करना होता है एंड एंटीरियरली में, ठीक है। और पोस्टीरियरली में आपको जो स्केपुला है, बिटवीन स्केपुला पोस्टीरियरली, दोनों स्केपुला के बीच में आपको चेक करना होगा, तो वो होगा कौन सा, पोस्टीरियरली के लिए, ठीक है। तो ये ब्रोंकोवेसिकुलर ब्रीथ साउंड हो गया। अब ब्रोंकियल ब्रीथ साउंड आपको कैरेक्टरिस्टिक बता दूं तो ये होगा लाउड एंड हाई पिच्ड साउंड होगा। ब्रोंकियल है इसलिए क्या होगा, लाउड होगा एंड हाई पिच्ड साउंड होगा। एक्सपिरेशन लॉन्गर होगा देन इंस्पिरेशन। ये आपको तीनों सीक्वेंस याद रखना है। फर्स्ट में इंस्पिरेशन ग्रेटर था, ठीक है, लॉन्गर था, एंड सेकंड में इंस्पिरेशन एंड एक्सपिरेशन दोनों ही इक्वल थे, एंड थर्ड ये जो ब्रोंकियल ब्रीथ साउंड है इसमें एक्सपिरेशन ग्रेटर हो जाता है देन इंस्पिरेशन। ये सीक्वेंस आपको याद रखनी है, ठीक है। अब डिस्टिंक्ट पोज बिटवीन इंस्पिरेशन एंड एक्सपिरेशन में थोड़ा सा इसमें पोज आता है। नॉर्मल लोकेशन ओवर ट्रेकिया एंड मेन्यूब्रियम, यहाँ पे आपको नॉर्मली इसका चेक करना होता है। ट्रेकिया जो होता है वहाँ पे आपको स्टेथोस्कोप रख के चेक करना है, एंड मेन्यूब्रियम जो स्टर्नम का अपर पार्ट है वहाँ पे रख के आपको ये चेक करना है। क्लियर है? अब इसमें नॉर्मल आप देख लीजिए किसमें कैसा, एक चार्ट में आपको बता देती हूँ तो इससे आपको आइडिया आ जाएगा। तो कंपैरिजन करना है फीचर वेसिकुलर, यहाँ पे ब्रोंकोवेसिकुलर आएगा और यहाँ पे ब्रोंकियल आएगा। तो पिच होगा, लो होगा, मीडियम होगा एंड यहाँ पे हाई, इस तरह से पूरा साउंड है।
यहाँ पे इंटेंसिटी दी है, यहाँ पे इंस्पिरेशन एक्सपिरेशन फेज है और यहाँ पे लोकेशन है। तो फर्स्ट है वेसिकुलर में लो आएगा, ब्रोंको वेसिकुलर में मीडियम एंड हाई। मैंने जो ऊपर आपको बताया वही है, ये नॉर्मल चार्ट है, आपको याद रखना है। इंटेंसिटी यहाँ पे सॉफ्ट होगी, यहाँ पे मॉडरेट, यहाँ पे लाउड होगी। इंस्पिरेशन यहाँ पे हमने देखा वेसिकुलर में लॉन्गर था, ब्रोंको वेसिकुलर में इक्वल एंड ब्रोंकियल में शॉर्टर। एंड एक्सपिरेशन देख लो, यहाँ पे शॉर्टर है, यहाँ पे इक्वल है और यहाँ पे लॉन्गर होगा, ठीक है। और यहाँ पे पेरिफेरल लंग्स में चेक करना है लोकेशन, यहाँ पे मेन ब्रोंकाई में और यहाँ पे ट्रिकिया पे चेक किया जाता है। ये नॉर्मल चार्ट आपको अच्छे से याद कर लेना है, क्योंकि एग्जाम में ये लिखना भी होता है और आपको ये प्रैक्टिकली करना भी होता है। अब देख लेते हैं एबनॉर्मल साउंड जो होता है, जिसे एडवेंशियस साउंड भी कहा जाता है, ठीक है। एडवेंशियस ब्रीथ साउंड भी कहा जाता है। तो फर्स्ट है उसमें क्रैकल्स। तो क्रैकल्स को क्रेपिटेशन एंड रेल्स भी कहते हैं। तो इसकी डेफिनेशन देख लो, डिसकंटिन्यूअस पॉपिंग साउंड कॉज्ड बाय सडन ओपनिंग ऑफ कोलेप्स्ड एयरवे और फ्लूइड इन एल्वियोलाई। तो जो आपका मतलब सडन कोई क्लोज हुआ है, ठीक है, अगर वो सडन कोलेप्स जो है वो सडन ओपनिंग हो जाएगा, जैसे कि एयर कोई बहुत ज़्यादा फोर्सफुली आया, ठीक है, तो यहाँ पे कोलेप्स है, तो यहाँ पे सडन फोर्सफुली ओपन होगा तो कैसा होगा, पॉपिंग जैसा साउंड आएगा, ठीक है। और कैसा होगा, पॉपिंग साउंड आएगा और क्रैकल्स क्रिपिटेशन जैसा फील हो, मतलब क्रैकल साउंड होगा, ठीक है। तो ये एबनॉर्मल का फर्स्ट, इसका टाइप भी दो है। क्रैकल्स किस टाइप के, दो टाइप के होते हैं, एक तो फाइन क्रैकल होता है एंड सेकंड कोअर्स क्रैकल्स होता है। तो देखो फर्स्ट है जिसमें फाइन क्रैकल्स में सॉफ्ट एंड हाई पिच्ड होगा, ठीक है, हर्ड मेनली ड्यूरिंग इंस्पिरेशन। तो ये मेनली आपको इंस्पिरेशन पे ही सुनाई देता है। तो इसमें क्या होगा कि बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट एंड हाई पिच होगा, यानी नॉर्मल तो होगा नहीं, ठीक है। एंड ये कौन सी कंडीशन में आपको सुनाई देगा, पल्मोनरी फाइब्रोसिस, अर्ली हार्ट फेलर एंड निमोनिया, ये तीनों कंडीशन में आपको फाइन क्रैकल्स सुनाई देगा। वो स्टेथोस्कोप से आपको मेजर करना होता है, मैंने आपको एरिया बता ही दिया है। अब कोवर्स क्रैकल्स होगा, वो लाउड एंड लो पिच्ड होगा एंड हर्ड ड्यूरिंग इंस्पिरेशन एंड एक्सपिरेशन, दोनों पे ही ये सुनने को मिलेगा। और ये जो होता है हर्ड मेनली इंस्पिरेशन, ये डिफरेंस है, ये याद रखना है आपको। कॉज होगा ब्रोंकाइटिस, सीओपीडी एंड पल्मोनरी एडिमा, ये तीनों कंडीशन में आपको कोवर्स क्रैकल्स सुनाई देता है, क्योंकि जो कोलैप्स हो चुका होता है वो ज़्यादा ही फोर्सफुली ओपन होता है, इसलिए आपको क्रैकल साउंड सुनाई देता है। क्लियर है। अब सेकंड है आपका वीच साउंड। ये बहुत ज़्यादा कंडीशन, जैसे कि अस्थमा हो गया, सीओपीडी हो गया, ब्रोंकोस्पाज्म हो गया, एलर्जी कंडीशन हो गया, ये आपने वीच साउंड ज़्यादा ही सुना होगा। तो वीच एक ऐसा साउंड है जो सिटी की तरह विस्टल साउंड होता है वीच। तो इसकी डेफिनेशन देख लेते हैं कि कंटिन्यूअस हाई पिच्ड म्यूजिशियल साउंड ड्यू टू एयरवे नैरोविंग। नॉर्मल जो एयरवे इस तरह से होता है तो इसमें से अच्छे से एयर पास होती है तो नॉर्मल साउंड आएगा। पर अगर आपका क्या कहते हैं कोलैप्स एयरवे होता है, ठीक है, नैरो हो चुका होता है इस तरह से, ठीक है, इतनी सी जगह रह गई होगी, तो ऐसे में फोर्सफुली एयर जो जाएगा तो वो क्या क्रिएट करेगा, विस्टल जैसा साउंड क्रिएट करता है, ठीक है। CTI इस तरह से म्यूजिशियल यहाँ पे नाम दिया है, हाई पिच्ड म्यूजिशियल जैसा साउंड आएगा, जिसे विस्टल साउंड भी कहा जाता है, तो उसे वीज कहा जाएगा, ठीक है। नैरो एयरवे में से पास होगा तो एक सिटी जैसा आवाज आएगा। तो कैरेक्टरिस्टिक क्या होगी, मोर प्रोमिनेंट ड्यूरिंग एक्सपिरेशन, एक्सपिरेशन फेज में बहुत ज़्यादा प्रोमिनेंट होता है, एंड म्यूजिशियल क्वालिटी का ये साउंड आपको सुनाई देगा स्टेथोस्कोप से आप फील करोगे तो। और रियली में अब जब पेशेंट की सीओपीडी वाले अस्थमा या ब्रोंकोस्पाज्म या एलर्जी कंडीशन वाले पेशेंट को आप जब ये स्टेथोस्कोप से ऑस्कल्टेट करोगे तो सच में ऐसा साउंड आपको सुनाई देगा, ठीक है। तो ये था वीच साउंड। अब ब्रोंकाई देखते हैं, तो डेफिनेशन देख लेते हैं फर्स्ट इसके। तो ये लो पिच्ड स्नोरिंग और गर्गलिंग साउंड कॉज्ड बाय सिक्रीशन इन लार्ज एयरवे। तो लो पिच्ड इन स्नोरिंग, खर्राटे लेते हैं उस टाइप का
साउंड होगा तो उसे रोंकाई साउंड कहा जाता है। कैरेक्टरिस्टिक कैसा होगा, में डिसअपियर आफ्टर कफिंग, कफ करने के बाद ये डिसअपियर हो जाता है। तो ये आपको क्लियर रखना है कि सिक्रीशन की वजह से ये सुनाई देता है। अगर आपके लार्जर एयरवे में सिक्रीशन है तो उसमें आपको स्नोरिंग जैसा लो पिच साउंड आएगा, और जब पेशेंट कफ करके वो सिक्रीशन निकाल देता है तो आप दोबारा चेक करोगे तो वो डिसअपियर हो जाएगा। कॉजेस क्या है, क्रॉनिक ब्रोंकाइटिस हो गया, सीओपीडी हो गया, एयरवे सिक्रीशंस हो गया, तो इन सब की वजह से ये साउंड रोंकाई जैसा आएगा। क्लियर है ये। अब देख लो स्ट्राइडर। स्ट्राइडर जो है उसकी डेफिनेशन देखते हैं। लाउड हर्स हाई पिच्ड साउंड फ्रॉम अपर एयरवे ऑब्स्ट्रक्शन। तो ये कैसा है, लाउड है, हर्स है, हाई पिच्ड साउंड है, और ये कौन से में, अपर एयरवे के ऑब्स्ट्रक्शन में, ऊपर वाले जो एयरवे हैं वहाँ पे ऑब्स्ट्रक्शन हुआ है तब ये साउंड सुनाई देगा। और इसकी कैरेक्टरिस्टिक देख लो, यूजुअली हर्ड ड्यूरिंग इंस्पिरेशन। ये स्ट्राइडर कौन से, इंस्पिरेशन पे आपको सुनाई देता है। और मेडिकल इमरजेंसी है ये पता चलता है, अगर स्ट्राइडर साउंड सुनाई देगा उसका मतलब है कि इमरजेंसी कंडीशन है, क्योंकि हमने देखा ऊपर एयरवे ऑब्स्ट्रक्ट हो चुका है, पेशेंट को बहुत ज़्यादा ब्रीदिंग में प्रॉब्लम होती है। इंस्पिरेशन पे सुनाई देगा, ये आप ध्यान रखना। इसमें देखो क्रॉप हो गया, एपिग्लोटिस हो गया, लैरिंजियल एडिमा हो गया, एंड फॉरिजन बॉडी एस्पिरेशन को, ये मतलब फॉरिजन बॉडी आपने निगल लिया है, आपके लंग्स में चला गया है, तब भी इस तरह का साउंड आता है। तो ये नॉर्मल ये कंडीशन हो गई जिसमें आपको क्या ये सुनाई देगा स्ट्राइडर। क्लियर है। इतना याद रखना है कि इंस्पिरेशन के थ्रू ये सुनाई देता है, ठीक है, और वीज जो था वो एक्सपिरेशन में सुनाई देगा। अब प्लूरल फ्रिक्शन रब हो गया, इसकी डेफिनेशन देख लेते हैं। ग्रेटिंग और रबिंग साउंड कॉज्ड बाय इन्फ्लाम प्लूरल सरफेस रबिंग टुगेदर। रबिंग यानी एक घिसने जैसी आवाज़, जो रब करते हैं ना वैसी ही आवाज़ आएगी, ठीक है, जैसे कि कोई दोनों टिश्यू के बीच घिस रहा हो, ठीक है। रब करते हैं हैंड को तो कैसी साउंड आता है वैसा ही इसमें साउंड सुनाई देगा। कैरेक्टरिस्टिक देख लेते हैं। हर्ट ड्यूरिंग बोथ इंस्पिरेशन एक्सपिरेशन, दोनों फेज में सुनने को मिलेगा। लोकेलाइज्ड साउंड है, एंड लोकेलाइज साउंड होगा यानी जिस एरिया में हुआ है वहीं पे आपको ये सुनाई देगा, पूरे लंग्स में नहीं सुनाई देगा। कॉजेज क्या है, प्लूराइसी हो गया, पल्मोनरी एम्बोलिज्म हो गया, निमोनिया हो गया। तो जिस साइड निमोनिया हुआ है उसी साइड में आपको ये साउंड सुनाई देगा, दूसरी साइड तो कैसा होगा, नॉर्मली होगा, ठीक है। अब क्लिनिकल सिग्निफिकेंस देख लेते हैं। ऊपर मैंने बताया वही है आपको यहाँ पे। फाइन क्रैकल्स कौन सी कंडीशन में था, पल्मोनरी फाइब्रोसिस एंड क्रोनिक हार्ट फेलर में दिखेगा। कोवर्स क्रैकल्स सीओपीडी एंड ब्रोंकाइटिस में था। फाइन क्रैकल सिर्फ इंस्पिरेशन में सुनाई देता है, ये इंस्पिरेशन एक्सपिरेशन दोनों में सुनाई देगा, ठीक है। ये नॉर्मल इंस्पिरेशन में, ये इंस्पिरेशन एंड एक्सपिरेशन दोनों में। वीज जो है वो एक्सपिरेशन में सुनाई देगा, अस्थमा सीओपीडी कंडीशन में। रोंकाई जो हो गया ये भी आपके दोनों कंडीशन में सुनाई देता था, इंस्पिरेशन एंड एक्सपिरेशन, ठीक है। ब्रोंकाइटिस कंडीशन में ये सुनाई देगा, ठीक है। अब स्ट्राइडर जो साउंड था वो नॉर्मली इंस्पिरेशन पे सुनाई देता है, अपर एयरवे ऑब्स्ट्रक्शन पे। प्लूरल रब जो होता है वो प्लूराइसी वाली कंडीशन में सुनाई देगा। तो ये नॉर्मल प्लूराइसी ऐसी कंडीशन है जहाँ पे जो आपका लंग्स में दो जो लेयर होते हैं विजरल एंड पैराइटल, वो एक दूसरे से इस तरह से चिपक जाते हैं, तो ये प्लूराइसी कंडीशन हो गया। तो इसमें कैसा होगा, प्लूरल रब जैसा दोनों सरफेस एक दूसरे से घिसती है, ऐसा साउंड आता है। अब फिजियोथेरापी इंपॉर्टेंस देख लेते हैं, क्यों इंपॉर्टेंट है। असेसमेंट, आइडेंटिफाई एयरवे ऑब्स्ट्रक्शन, डिटेक्ट रिटेन सिक्रीशन, अगर सिक्रीशन है वो पता चलेगा, ऑब्स्ट्रक्शन है वो पता चलेगा। मॉनिटर ट्रीटमेंट इफेक्टिवनेस, ट्रीटमेंट देते हैं उसके बाद कैसा प्रोग्रेशन आता है वो पता चलेगा। ट्रीटमेंट प्लानिंग पता चलेगा कि वीच है तो आपको ब्रोंकोडायलेटर थेरापी करवाना है। क्रैकल्स टेक्निक में क्रैकल्स आ रहा है तो एयरवे क्लियरेंस टेक्निक दोगे। क्रैकल्स मेनली हमने देखा सिक्रीशन की वजह से आता है, तो उसमें एयरवे क्लियरेंस टेक्निक। रोंकाई है वो कफिंग एंड सक्सनिंग करवाओगे, कफिंग के बाद नहीं सुनाई देता इसलिए कफिंग करवाओगे।
रिड्यूस ब्रीथ साउंड्स, डीप ब्रीदिंग एक्सरसाइज करवाओगे, ठीक है। ब्रीथ साउंड कम आ रहा है तो डीप ब्रीदिंग एक्सरसाइज करवाना है पेशेंट को। ट्रीटमेंट प्लानिंग भी इससे पता चल जाता है। मैंने जो आपको बताया वही यहाँ पे पूरा चार्ट है, तो एक बार ये चार्ट आप अच्छे से पूरा पढ़ लेना, ठीक है। ऊपर जो समझाया है मैंने वही वाला है, तो आप इसे एक बार रीड कर लीजिएगा और आप इसे नोट डाउन भी कर सकते हैं। अब वही है यहाँ पे जो मैंने ऊपर सब समझा दिया है आपको कि कौन सी कंडीशन में हमने देख लिया है। ये नॉर्मल ब्रीथ साउंड में 3 है, वेसिकुलर, ब्रोंकोवेसिकुलर एंड ब्रोंकियल, ठीक है। एबनॉर्मल ब्रीथ साउंड में क्रैकल्स, वीज, रोंकाई, स्ट्राइडर, प्लूरल, फ्रिक्शन, रब, ये आएगा। तो ये सब आपको बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है पेशेंट के लंग डिजीज को आइडेंटिफाई करने के लिए, और ये एग्जाम में भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। क्लियर है। तो ये था नॉर्मल एंड एबनॉर्मल ब्रेन साउंड। उम्मीद है आपको बहुत अच्छे से समझ में आ गया होगा। तो प्लीज़ चैनल को लाइक, सब्सक्राइब एंड शेयर कीजिएगा। ओके, कोई डाउट है तो कमेंट कीजिएगा, ठीक है। थैंक यू।